अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं रिजवान राजपूत। तो आज का व्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। हमारी तरफ बारिश हो रही है तो मैं बारिश में आपको व्लॉग दिखाऊंगा। वीडियो शुरू होने से पहले हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और बेल का आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो अब तक पहुँचती रहे। तो चलिए मेरे साथ। तो अभी मैं गली से जा रहा हूँ दुकान की तरफ। देखते हैं कितनी ज़्यादा बारिश होती है। पूरा भी देख सकते हैं बादल बन चुका है, बारिश होने लगी। ये देख सकते हैं कितनी ज़्यादा बारिश होने लग पड़ी है। बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है हमारे इलाके में, बहुत ही ज़्यादा बारिश हो रही है। ये देख सकते हैं कितनी ज़्यादा बारिश हो रही है। बर्फ़ भी गोले भी गिरे हैं हमारी तरफ, जिसको हम पंजाबी में बोलते हैं चंद्रा। ये देख सकते हैं कितनी ज़्यादा बारिश हुई है हमारी तरफ, बहुत ही ज़्यादा बारिश हुई है। ये देख सकते हैं अब थोड़ी थोड़ी जो है ना घटने लग पड़ी है, और पानी देख सकते हैं कितना ज़्यादा है। अभी मैं छत के अपने ऊपर आ चुका हूँ। ये देख सकते हैं अभी बादल वगैरह बना हुआ है, आराम आराम से बारिश हो रही है, हल्की हल्की बारिश हो रही है। ये देख सकते हैं घर वगैरह कितने खूबसूरत, जब बारिश होती है घर वगैरह बहुत खूबसूरत लगते हैं। ये देख सकते हैं मौसम जो है खुश्क हो चुका है, बारिश बंद हो चुकी है। वो उधर देख सकते हैं पानी कितना ज़्यादा है। ये देख सकते हैं बादल बादल देख सकते हैं कितने हैं। बहुत ही ज़्यादा बारिश हमारे तरफ हुई है, बहुत ज़्यादा। तो हमारी तरफ हो चुकी है बारिश बंद। बहुत ज़्यादा बारिश है, बहुत ज़्यादा। दुकान पर जमा करा था तब बहुत ज़्यादा बारिश हुई। बर्फ़ के वो नहीं होते कतरे वगैरह, वो भी गिरे हैं। तो अभी मैं अपने रूम में आ चुका हूँ। तो आज का व्लॉग यहीं पर ख़त्म करते हैं। आज का व्लॉग इतना